मेरा 1 रुपया इधर ही गिरा था, इधर भी नहीं है, उधर भी नहीं है। अब मैं क्या करूँ, कहाँ ढूंढूं? छोटू क्या हुआ, कहाँ जा रहे हो? क्या बोलूं भाई, मेरा तो किस्मत ही खराब है। अब क्या करोगी? अब क्या करोगी भाई? थोड़ा बाजार में जा रहा हूँ। आजकल सब्जी का बहुत ज्यादा दाम हो रहा है। लेकिन तुम इतना उदास क्यों हो? कुछ नहीं भाई, आज मेरा 1 रुपया खो गया। छोटू तुम टेंशन मत लो, मैं दे दूंगी तुम्हारे 1 रुपया। छोटू सुनो ना, बोलो बोलो। मुझे एक लड़की बता कर दे दो ना। अरे बाबा, लड़की चाहिए तुम्हें? हाँ। वाह वाह, कैसे शर्माते हो। तुम टेंशन मत लो, तुझे जरूर लड़की मिलेगी। तुम अभी घर जाओ, मैं भी जा रहा हूँ। छोटू तुम कहाँ जा रहे हो? मेरा बहुत टेंशन है रे भाई। क्या बोलो तुम्हें, मेरा 1 रुपया ढूंढने के लिए जा रहा हूँ। ओ अच्छा, मेरे लिए लड़की देखा है कि नहीं? हाँ देखा है, लेकिन लेकिन क्या? लेकिन थोड़ा खर्चा पानी चाहिए। ये लो 10 रुपया। इतना सस्ता है क्या? 10 रुपया से लड़की मिलेगी बर्फ? उधर देखो क्या बोल रहे हो, आप मुझे लड़की दे दो। हद तेरी उल्लू का बच्चे, लड़की बाजार में मिलते हैं क्या? तो मैं दुकान से खरीद के दे दूं? हाथ मेरी रास्ते से, मेरा 1 रुपया ढूंढने के लिए जा रहा हूँ। छोटू रुको 1 मिनट। क्या है, जल्दी बोलो, मेरा काम नहीं है। तुम उर्पक, खटिया, नालायक, निकम्मा, कामीना और कुत्ते हैं तुम। क्या बोला? 1 रुपया के लिए 100 रुपया नहीं होता, तो 1 रुपया कितना महंगी है पता है तुम्हें? हाथ मेरी रास्ते से, मैं जा रहा हूँ।